हेलो फ्रेंड्स, आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में बहुत ही कमाल की ट्रिक के बारे में बात करने वाले हैं। आज का ट्रिक है फ्रेंड्स, अगर आप ये ट्रिक अपने फ़ोन में अप्लाई करते हो तो आपके फ़ोन का रिंगटोन बहुत ही खूबसूरत होने वाला है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही शानदार बजने वाला है। और अगर आप ये रिंगटोन अपने फ़ोन में यूज़ करते हो तो आपके फ्रेंड बिल्कुल आपसे पूछने वाले हैं, भाई ये रिंगटोन कहाँ मिला और कैसे मिला, मुझे भी बताओ। अगर फ्रेंड्स आप इस तरह की रिंगटोन, यानी कि आपको मैं एक ट्रिक बताऊंगा, इस ट्रिक की मदद से आपको इतने सारे अच्छे अच्छे रिंगटोन मिल जाएंगे कि आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे कौन सा रिंगटोन अपने फ़ोन में सेट करें। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप अपने फ़ोन का रिंगटोन बदलना चाहते हैं अपने हिसाब से तो बिल्कुल यहाँ से बदल पाओगे और अच्छे अच्छे रिंगटोन लगा पाओगे। इतने सारे आपको रिंगटोन मिलने वाले हैं कि आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे कि कौन कौन सा रिंगटोन मैं अपने फ़ोन में सेट करूँ। और फ्रेंड्स यहाँ तक कि इस ट्रिक की मदद से आप अपने फ़ोन के नंबर पे भी रिंगटोन सेट कर पाओगे। आप जितने नंबर पे सेट करना चाहोगे रिंगटोन, यहाँ से बिल्कुल फ्री में कर पाओगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो करते हैं स्टार्ट। उससे पहले आपको एक काम करना होगा। तो फ्रेंड्स वो छोटा सा काम क्या है, आपको सिंपली तरीके से वीडियो की टाइटल पर जाना है और वहां क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हुआ दिखाई देगा। आपको यहाँ बहुत सारी यूजफुल वीडियो मिल जाएंगे। अगर आपके काम किए हैं तो बिल्कुल आप इसे वॉच कीजिएगा, अगर नहीं है तो यहाँ आपको एक ऐप लिंक मिल जाएगा। उस ऐप लिंक की मदद से आपको उस ऐप को अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखना है। अगर उसके बाद भी आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट में आ जाना और यहाँ अपनी प्रॉब्लम शेयर कर देना है। अगर आपको ट्रिक अच्छी लगती है, अगर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है तो यहाँ नाइस ट्रिक, कूल ट्रिक, सुपर ट्रिक, इस तरह के कमेंट आप कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं, वीडियो को कर देते हैं स्टार्ट। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शशिकांत और आप देख रहे हैं आज टेक यूट्यूब चैनल। तो चलिए वीडियो को कर ही देते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड्स आपको सिंपली तरीके से इस ऐप को अपने फोन में ओपन करना है। उसके बाद ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा। आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, आपको रिंगटोन्स पर ही क्लिक करना है। इतना करने के बाद आपको वो सारे रिंगटोन मिल जाएंगे जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा। यहाँ आपको कोई डाउनलोड करने की कोई जरूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट यहाँ सेट कर पाओगे। इस ऐप में जाके डायरेक्ट अपने फोन का रिंगटोन सेट कर पाओगे। तो करना क्या है, आपको सिंपली जो आपको रिंगटोन पसंद आ रहा है, यहाँ क्लासिकल, सैड, स्वीट, शॉर्ट, न्यू, इतने तरह के रिंगटोन आपको दिए गए हैं। अगर आपको जो भी पसंद आ रहा है उस पर सिंपली तरीके से क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ रिंगटोन्स पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद आप अपने फोन का रिंगटोन यहीं से सेट हो जाएगा। आपके फोन में जो रिंगटोन आपने सेलेक्ट किया वही रिंगटोन आपके फोन में सेट कर दिया जाएगा। अगर आप अलार्म लगाना चाहते हो तो वही अलार्म पर क्लिक कर दीजिएगा, आपका अलार्म वही रिंगटोन सेट कर दिया जाएगा। अगर आप यहाँ कॉन्टैक्ट पर किसी नंबर पर रिंगटोन लगाना चाहते हो तो सिंपली उस नंबर पर क्लिक कर दीजिए, कॉन्टैक्ट में जाकर वो काम कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।